हेलो हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। हम पढ़ेंगे पाठ 8 मेरा नया बचपन। कविता का नाम है मेरा नया बचपन। हम शब्दार्थ देखते हैं। सबसे पहले निर्भर का अर्थ आएगा निडर। स्वच्छत का अर्थ आएगा जो दूसरे के नियंत्रण में ना रहे, स्वतंत्र, है ना। अतुलित का अर्थ आएगा जिसकी तुलना न किया जा सके। कल्लोल का अर्थ आएगा आमोद, प्रमोद या क्रीड़ा। किलकारी का अर्थ आएगा बच्चे की हर्ष ध्वनि। व्याकुल का आएगा बहुत घबराया हुआ। विश्रांति का आएगा आराम। निष्पाप का आएगा पाप रहित। संताप का आएगा जलन दुख। अब कविता है हमारी। बार बार आती है मुझको मधुर याद बचपन तेरी, गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी। चिंता रहित खेलना खाना व फिरना निर्भय स्वच्छंद, कैसे भुला जा सकता हूँ बचपन का अतुलित आनंद। ऊंच नीच का ज्ञान नहीं था, छुआछूत किसने जानी। कविता का अर्थ है कवित्री अपनी नन्ही बिटिया को खेलते हुए देखकर अपने बचपन के दिनों को याद कर कहती है कि मुझे तुम्हारे बचपन को देखकर अपने बचपन के दिनों की मधुर याद आ गई। बचपन के मेरे जीवन की सबसे अच्छी खुशी को ले गया। बिना किसी चिंता के खेलना खाना, निर्भय होकर स्वच्छंद घूमना। बचपन के अतुलनीय आनंद को भुला नहीं जा सकता है। बचपन में ऊंच नीच छुआछूत कोई नहीं जानता। खेलते खेल समय झोपड़ी बनाकर और कपड़े के टुकड़े करके लटा लटा कर रानी का स्वांग रचना, यह सब याद करके मन आज भी आहें भरता है। किए दूध के कुल्ले मैंने चूस अंगूठा सुधा पिया। किलकारी कल्लोल मचाकर सुना घर आबाद किया। रोना और मचल जाना भी क्या आनंद दिखाते थे। बड़े बड़े मोती से आंसू जयमाला पहनाते थे। मैं रोई, माँ काम छोड़कर आई, मुझको उठा लिया। झाड़ पोंछ कर चुम चूस गीले गालों को सुखा दिया। इसका अर्थ है कवित्री कहती है कि बचपन में चीज़ों में भेद करना हमारा मन नहीं जानता। जो मन लगा है वही कार्य किए जाते हैं। दूध को नकासा देना, अंगूठे को चूसना अच्छा लगता था। खूब हो हल्ला करना अच्छा लगता था। सूर्य घर को शोरगुल से भर देते थे। थोड़ी देर में रोना और फिर झट से मचल कर जाना बहुत आनंद दिलाता था। थोड़ी सी बात पर बड़े आंसू निकल कर रोना भी मजे में देता था। और आंसुओं की लड़ी मानो हमें जयमाला लगती थी। मेरे रोने पर माँ अपने काम छोड़कर आती थी। मुझे उठाकर गंदे शरीर को साफ कर मुझे चूम लेती। मुझे चुम चुम कर वह मेरा रोना भुला देती थी। अब अगला है आजा बचपन एक बार फिर दे दे अपनी निर्मल शांति। व्याकुल व्यथा मिटाने वाली अपनी वह प्राकृतिक विश्रांति। वह भोली सी मधुर सरलता, वह प्यारा जीवन निष्पाप, क्या फिर आकर मिटा सकेगा तू मेरा मन का संताप। मैं बचपन को भुला रही थी, बोल उठी बिटिया मेरी। नंदनवन से गूंज उठी वह छोटी सी कुटिया मेरी। इसका अर्थ है कवित्री अपने बचपन के दिनों को याद करते हुए उन्हें बुला रही है। बचपन में मन किसी भी प्रकार की व्यथा नहीं रहती। मन शांत रहता है, व्यवहार में भोलापन होता है। बचपन का प्यारा जीवन निष्पाप होता है। मेरे बचपन, क्या तू फिर से आकर मेरे कष्ट को मिटा सकेगा। मैं अपने बचपन को बुला रही थी कि मेरी बिटिया बोल पड़ी। उसकी किलकिलारी मानो नंदनवन की गूंज के समान लगने लगी। लगा कि मेरा नंदनवन सा आनंद में वह शांत हो गया। अब अगली कविता है माँ वो कहकर बुला रही थी, मिट्टी खाकर आई थी। कुछ मुंह में कुछ लिया, हाथ में मुझे खिलौने आई थी। पुलक रहे थे अंग, द्रुंगों में कौतूल था छलक रहा। मुंह पर थी हालात ललिमा, विजय गर्व झलक रहा था। मैंने पूछा यह क्या लाई, बोल उठी वह मैं काऊ। इसका अर्थ है बिटिया माँ वो कहकर मुझे बुलाती है। वह मिट्टी खाकर आई थी। थोड़ा सा मुंह में कुछ था, हाथ में लेकर मुझे खिलाने आई थी। बिटिया पुलकित होकर मुझे मिट्टी खिलाने आई। उसकी आंखें कौतूहल से मुझे निहार रही थी। मुख पर खुशी की ललिमा छाई थी। मिट्टी खा लेने का गर्व भी उसकी आंखों में झलक रहा था। मैंने जब पूछा कि मेरी बिटिया वह क्या लाई, वह बोल पड़ी माँ खाओ। यह सुनकर मेरा हृदय प्रसन्नता से खुशी से भर गया। मैंने कहा तुम ही खाओ। अब अगली कविता है पाया मैंने बचपन से बचपन, फिर से बचपन बेटी बनाया। उसकी मंजुल मूर्ति देखकर मुझमें नया जीवन आया। मैं भी उसके साथ खेलती खाती तुतलाती हूँ। मिलकर उसके साथ स्वयं भी बच्ची बन जाती हूँ।
जिसे खोजती थी बरसों से, अब जाकर उसको पाया। भाग गया था मुझे छोड़कर वह बचपन फिर से आया। इसका अर्थ है, कवित्री कह रही है कि मैं अपना बचपन फिर से पा लिया है। वह मेरी बिटिया के रूप में पुनः मेरे पास आ गया। उसके सुंदर छवि देखकर मुझे नया जीवन आ गया। मैं भी उसके साथ खेलती, खाती हूँ, तुतलाती हूँ। उसके साथ मिलकर मैं भी बच्ची बन जाती हूँ। मैं अपने बचपन को बरसों से खोज रही थी, किंतु अब जाकर मैंने पाया है। मुझे छोड़कर जो बचपन भाग गया वह फिर से आ गया है। थैंक यू।